कविता। कविता क्या होती है? सब कहते हैं कवि लोग बहुत देर डूबे रहते हैं किसी चीज़ में, तभी वो लिख पाते हैं। पर मुझे तो किसी ने सिखाया है कि अगर आपके दिल में कोई बात है जो किसी के बारे में आप सोचते हो या किसी के बारे में आप जानते हो, अगर वही आप शब्दों में लिख रहे हो तो वो कविता है। ऐसे ही मैंने भी एक कविता लिखी है। वो ऐसी रात थी, सपनों के शहर में मैं थी, वही शहर जहाँ जीने की ख्वाहिश सबकी होती है। मेरे दिल ने भी सपने बने थे, पर किसे पता था जहाँ इमारतें बड़ी और लोग उतने ही छोटे होते हैं। ये इंसान नहीं बिना दिल के पुतले होते हैं। वो मुझे सबके सामने छेड़ रहा था, मेरी इज्जत मुझसे बिना पूछे ले रहा था, मेरी सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ मुझसे बिना पूछे ले रहा था। मैं चीखती रही, मैं चिल्लाती रही, मैं मदद की भीख मांगती रही, उसका घिनौना दर्द सहती रही, अपनी जान की भीख मांगती रही। आसपास लोग थे, मुझे देख भी रहे थे, मुझसे नजरें भी मिला रहे थे, फिर भी मुझसे मुंह फेर रहे थे। ना कोई पूछा, ना कोई रोका, ना कोई मुझे बचाया। मेरे कपड़े हटा रहा था वो आसपास की नजरें मुझे और शर्मिंदा बना रही थी। वो मेरी इज्जत लेकर चला गया, घिनौना दाग दे गया, इज्जत मेरी लुटी, बदनाम मैं हुई, तड़प मैं रही हूँ, छेड़ा वो मुझे, खुश वो हो रहा है, गलती उसकी है, बेशरम वो है, और सवाल मुझ पे उठ रहे हैं। मेरे कपड़ों की गलती, मेरे नजरों की गलती, मेरे चाल चलन की गलती। मैं अपने परिवार के लिए बाहर कमाने जाती हूँ, वो मेरी गलती है, और जो गलत नहीं है वो है लोग, यही लोग जो मुझे मेरे कपड़ों से जानते हैं, मुझे मेरे नजरों से निहारते हैं, मेरे चाल चलन को देखते हैं, मुझे उनकी दौलत समझते हैं, और फिर ऐसी बातें भी करते हैं। लड़कियां लड़कों की भूखी, लड़कियां पैसों की भूखी, लड़कियां शान की भूखी, यही कहा जाता है ना। वो कभी किसी का भूख मिटाने के लिए तो नहीं होती, ये कभी किसी ने नहीं सोचा। उस औरत की कीमत नहीं है जो एक पत्थर और ईंट की बनी दीवार को घर में बदलती है। वो एक माँ बन के बच्चे की भूख मिटाती है, एक बहन बन के भाई को प्यार करना सिखाती है, एक बेटी बन के पापा को जीना सिखाती है, एक पत्नी बन के पति की जिंदगी संवारती है। एक औरत का जिस्म कांच की तरह होता है, लोग छूने से डरते हैं, पर यह भी उतना ही बड़ा सच है, जो छूता है उसको चकनाचूर कर देता है। अगर सच नहीं लग रहा है तो एक बार, बस एक बार अपने आसपास देख लो,